अस्सलाम वालेकुम प्यारे यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि हम कोई भी हेयर स्टाइल बनाने से पहले अपने बालों को रेडी कैसे करते हैं। रेडी से मतलब जैसे कोई थिन हेयर्स हैं तो आपने उसको वॉल्यूमाइज कैसे करना है, और अगर कोई बहुत मोटे हेयर्स हैं तो फिर आपने उसको स्ट्रेट करके कैसे अपने बालों के लिए अपने हेयर स्टाइल के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले मैं आपको क्रिम्पिंग सिखाऊंगी। ये हमारी मॉडल हैं, इनके बाल मीडियम हैं, लेकिन चूंकि आपको पता है कि आजकल काशिश के हेयर स्टाइल चल रहे हैं और हर क्लाइंट की डिमांड है कि हमने काशिश के हेयर स्टाइल बनाने हैं, तो काशिश के हेयर स्टाइल के लिए हमारे पास ये जो वर्थ है ये इनफ नहीं है, ये बाल पतले हैं। तो हम व्यूवर्स इसको बालों को वॉल्यूम देंगे, और वॉल्यूम हम आज दे रहे हैं क्रिम्पर से। जो हमने क्रिम्पर सिलेक्ट किया है उसकी प्लेट्स हमने थोड़ी चौड़े वाली प्लेट्स हमने सिलेक्ट की हैं। व्यूवर्स ये हमारे पास है बिल्कुल छोटी थिन प्लेट्स का एक क्रिम्पर, ये देखें। और ये जिस क्रिम्पर से हम आज करने जा रहे हैं क्रिम्पिंग, इसकी प्लेट्स थोड़ी मोटी हैं। हम आज पार्टी हेयर स्टाइल के लिए प्रिपेयरिंग करेंगे, इसलिए हमने वो बिल्कुल बारीक वाला स्ट्रेटनर सिलेक्ट नहीं किया। ये डिफरेंस आप देख सकते हैं, ये प्लेट्स का डिफरेंट है। एक तो बिल्कुल बारीक वाली प्लेट्स हैं और दूसरी चौड़े वाली प्लेट्स हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जी व्यूअर्स, तो ये हमने बालों को एयर टू एयर पार्टिंग करके 4 मेन सेक्शंस में हमने इसको डिवाइड कर लिया है। ये देखिए जी, 4 मेन सेक्शन है एयर टू एयर पार्ट करके, और फिर ये फ्रंट से हमने निकाल के इसको 4 बड़े सेक्शंस में डिवाइड कर दिया है, बिल्कुल ऐसे। अब चलते हैं, हम इसमें सब सेक्शनिंग करेंगे। इन 4 बड़े सेक्शंस में से हम छोटे सेक्शंस निकालेंगे।
इस तरह से व्यूअर्स सब बालों को हम क्रिम्प कर चुके हैं। बाल बहुत ही लाइट वेट और थिकनेस फॉर्म में आ गया, ये देखिए। इसके बाद बाल के इस सरफेस को स्मूथ करने के लिए या तो आप ब्लो ड्राई करें या फिर आप हल्का सा इसको स्ट्रेटनर फेर लें आगे अपने हेयर स्टाइल की तरफ चलने के लिए। मैं यहाँ ड्रायर तो यूज़ नहीं करूँगी, लेकिन मैं बस इसको ब्लो ड्राई का जो ब्रश है उससे मैं इसको फाइन कर लेती हूँ। जी व्यूअर्स, तो ये है हमारे बालों का फाइनली सरफेस। बहुत लाइट और शाइनी, देखिए बिल्कुल लाइट और शाइनी हमारा बाल हो गया है। अब ये हमारे जो बाल हैं वो मज़ीद हेयर स्टाइलिंग के लिए रेडी हैं। इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। मुझे दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मुझे कमेंट करें। अगर आपको कोई बात समझ नहीं आती, कुछ पूछना है, फर्दर क्वेश्चनिंग के लिए आप मुझे इनबॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। खुदा हाफिज़।